हादिया फाउंडेशन के सारे कार्य भी आएंगे या राशन वगैरह तकसीम करने और बच्चों के लिए चीज़ें। सही तरह होना। गाइस ये सारे कार्टन वगैरह डिस्ट्रीब्यूट करने हैं सारे हादिया फाउंडेशन के ही गाड़ियाँ हैं। चाचू मैर बैठे हैं, टीचर आयशा हैं और नुमान भाई हैं। तो भाई यहाँ मक्का डायग्नोसिस को उन्होंने फ्री टेस्ट वगैरह के लिए लगाए हुए हैं। स्टैंडी और है ना, स्टैंडी हमारे वॉलेट सही नहीं, स्टैंडी है, स्टैंड ही बगैर स्टैंड के, क्योंकि वॉलेट सारे अंदर पड़े हैं। तो भाई चीज़ें वगैरह डिस्ट्रीब्यूट करना शुरू हो गए हैं। तो भाई अब हादिया फाउंडेशन वाले सारे अपना सामान वगैरह डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। मुझे गर्मी ने बिठा दिया है, मुझे फुल गर्मी हो रही है, फुल मुँह लाल, फुल तपिश। भाई डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह कंप्लीट हो गया है। जो पिक्चर क्लिक की हैं वो भी आपको बताऊंगा कैसे हुई हैं और दिखाऊंगा भी सही। और साथ भाई और मैं आप घर जा रहे हैं नेक्स्ट डे और आज फिर से आए हुए हैं फ्लड वगैरह दिखाने आपको। रोक दो भाई, इन्होंने लगा के लेकर, ओए कितने बदतमीज हो रहे, इतना बड़ा सारा वो जो लेके चला गया। कल जिसके फ्री टेस्ट हुए हैं आज उनकी रिपोर्ट्स वगैरह दे रहे हैं। अरे मक्का डायग्नोस्टिक की टीम है। तो भाई अभी सारे टेस्ट की रिपोर्टें वगैरह दे रहे थे। फुल बारिश तेज हो गई है, अब बैठे हैं फिर यार वीडियो बना करो, तू अपना वाला काट करो। फुल बारिश बंदा करे एक एक बंदे को एक एक जगह पर करवा देंगे। ये कंप्लीट हो गया, ये कंप्लीट हो गया, कंप्लीट हो गया, कंप्लीट हो भाई ये ले खा लेना। तो है ऐसा करना। भाई आप देख सकते हैं कितना पानी है। अब गाड़ी पे आहिस्ता आहिस्ता जा रहे हैं। अब बैग की भाई ये देख सकते हैं सारा सैलाब का पानी है। हां नन्ही सी हंसी भोली सी खुशी फूलों सी वो बाहें भूल गए। जब देश ने दी आवाज हमें, हम घर की राहें भूल गए। हम सोए नहीं कई रातों से, जाने वतन सोचा में बुझे। हमें नींद उसी दिन आएगी जब देखेंगे आबाद तुझे। अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद फ़रहान हादिया फाउंडेशन में एज ए खादिम सेक्रेटरी काम कर रहा हूँ। ये देखें, ये मोहम्मद आतिफ भाई हैं, ये हमारे साथ काम कर रहे हैं और हम सलाद की दुकान के लिए पैकिंग कर रहे हैं।
आप लोगों से दुआ है। ये एहसन भाई हैं, अपना कौन सा टीवी आपको भाई? टीवी टुडे के अपना जो है ना जनरल सेक्रेटरी भी हैं और रिपोर्टर भी हैं। और ये हमारे भाई मोहम्मद इब्रार और आतिफ, ये हम माशाल्लाह काम कर रहे हैं। आप लोगों से दरख्वास्त है अल्लाह हमें इसी तरह काम करने की तौफीक दे और हमें अजर अजीम दे। और हदिया फाउंडेशन के जो सदर हैं, बड़े हैं, उनके लिए भी दुआ है अल्लाह उनको मज़ीद तरक्की दे, आमीन। ये माशाल्लाह से हम सलाह दुकान के लिए जा रहे हैं। ये तनवीर भाई हैं, कल हमारे साथ आतिफ भाई थे, आज हमारे साथ ये तनवीर भाई हैं। और इनकी बैक साइड पे आप देखेंगे तो एहसन भाई बैठे हुए माशाल्लाह। ये सामान लेकर, ये देख सकते हैं आप, ये सामान लेकर हम सलाह दुकान में जा रहे हैं। बस अल्लाह पाक से दुआ करें अल्लाह रब्बुल उनके लिए आसानियाँ करे। और हाँ, हम लोगों का दिया हुआ अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल करे और हमारी नेकी को अपनी रहमत से कबूल करे और तमाम मुसलमानों के लिए आसानी का मामला फरमाए। आपकी बहुत मेहरबानी। आप लोगों से दरख्वास्त है दुआओं की, और तनवीर भाई के लिए भी दुआ करें अल्लाह इनको कामयाबियाँ दे, और हम लोगों के लिए भी और हदिया फाउंडेशन के लिए भी दुआ करें। शेख उमैर सईद, शेख फैसल सईद जो इस चीज़ को संभाल रहे हैं, अल्लाह उनकी माल में जान में बरकत अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है तुम्हारा? बशीर अहमद। ते इन टाइम कितना बैठे हुए? घरे वाले थे। ते तुम्हारे हालात क्या हैं? दसो जरा। हालात तो ये नहीं, कोई आया गया कोई नहीं, कशा टिकटी का नहीं ना, तो धूप से बैठे थे था। अच्छा, ये जानवरों को खुराक सही मिलती पई है? को ना कहीं नहीं दी खुराक खुराक। तो ताको साकू तो रोटी तो खैर देंदे पानी। हाँ तो ताको कई सारी तक कमी है। इतना साकू के मिली जाए ना, कोई काम पे ना कोई बाल साल धूप से बैठन था। टेंट वगैरह कोई नहीं देता? कोई नहीं। तो मरियम नवाज साहबा को क्या आखना चाहते हैं? सदा कैसे मिली बन जाए, कैसे साकू धूप धूप छां ते बनाऊं, कोई साड़ी हिफाजत थी वे, कोई आवे कोई बावे। अच्छा, हाँ परेशान मुँह पिछुआ थे पानी के विचों ये जगह ढाई गन सारे गार्ड सारे ढाई गन ये लौट गए सामान सारा। एक तो बेजारो मददगार मौजूद है। इस वक्त ये घरे वाला बन के सिपर के साथ बैठे हुए हैं। कोई जो खैराती अदारा और किसी किस्म की कोई एनजीओ इनके साथ नहीं आ रहे। इनके ये देखें, ये सारे बच्चे भी हैं, इनको जो है ना मुकम्मल धूप में ये बैठे हुए हैं, और बारिश जब आती है ये बारिश में भी भीगे रहते हैं ये लोग। और क्या करना चाहते हो लास्ट है क्या पैगाम देना चाहते हो हुकूमत को, अफराद को? सदा था कोई इमदाद करन था, कैसे न कैसे देवन था, कैसे करेंगे हर चाहे हम लोग ये बाल गन के ये माल मनी बचा के आए बैठे थे। ये सिर्फ अपनी जिंदगी बचा के जिंदगी असन सारी या आप ये जिंदगी बचा के भाई भाई तो कैसे नहीं सदा था कोई सब कैसे मिली वने कैसे। चलो मैं हुकूमत वक्त से ये गुजारिश करूँगा, आपकी अपील सुने और आपकी अपील पर नज़रअंदाज। ठीक है, मेहरबानी नजर करें और इनके मसले को हल करें इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। क्या है यार तुम्हारा? क्या नाम है तुम्हारा? मेरा नाम मोहम्मद इलियास है। क्या है तो आपको क्या किया है? बुखार है, 3-4 दिन हो गए हैं तो भाई इन्हें बुखार है, कोई अद्वियात वगैरह भी नहीं है इनके पास, इसी बुखार की हालत में ये बैठे हुए हैं यहीं। अम्मा तो आपको कोई पैगाम है तो कोई ना साडा काई नहीं आ, कोई शायद मिली है तो कोई ना सा कैसे काई नहीं मिली। तो क्या करना चाहते हैं मरियम नवाज को? भाई साकू खर्चा पानी देवे, साकू इमदाद करावे हैं। अच्छा, असा भाई कैसे लमणी हो देखो लो लड़ गई है माई, ये बच्चे बचा के आई हैं, निके निके बच्चे हैं तो भाई को इमदाद करावे मेरे नाल। ठीक है इंशाल्लाह करे। हाँ करावे मेरे नाल इमदाद। कितना बैठे हुए ये टाइम? असा और के घरे आला। अच्छा, हाँ रोड के किनारे बैठे हुए? जिया रो हाँ सा किनारे तो बैठे है। हाँ अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या है नाम तुम्हारा? मैंने सही हाजी मुश्ताक हुसैन सियाल सही माबिंदा संदेला रावणाला। अच्छा,
तो ये इलाका शलाबी है सही सारे सैनेटर साहब भी हैं पे गिलानी साहब उन्हें कोई चक्कर नहीं लाया उन्हें आए भी क्या नहीं कोई सियासी बंदा नहीं आया इस टाइम सारे मतलब लुके पैन मतलब अल्ताफ गरा मतलब फिदा गरा मतलब जाफर से सारे इस टाइम करने सारे पीछे तनहा कल्ले बैठे हैं जब इलेक्शन आने उम्र वोट गिना कि आवे ने तो इन टाइम कोई बंदा नहीं आया कोई इतनी बारिश आंदी रही है सारा कोई कैंप नहीं दिता ये तंबू साहब किराए ते लाई बैठे हैं हजरत ते सारा माल तो धोपते खड़े तो सामने ही देखो कोई दरख्त नजर नहीं आता आस पास जी हाँ तो बाकी यही कोई मेहरबानी की वजे अच्छा इंशाल्लाह तो आपको इंसाफ मिलती गुजारिश करेने हैं तो आज अपील सुनी इंशाल्लाह इंशाल्लाह गाइस इस व्लॉग को इधर ही एंड करते हैं मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। गाइस आपने देखा है ये मैंने कुछ व्लॉग बनाया है कैसे हमने राबज़त खान की मदद वगैरह की है और जो पिक्चर्स वगैरह मैंने क्लिक की थी वो भी बीच में लगा दी है। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करें ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करवाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मैं मोटिवेट हूँ ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट हूँगा ज़्यादा सारी वीडियो डालूँगा।